हेलो गाइस बच्चों, आज मैं आप लोग के लिए तरह तरह के खिलौने लाया हूँ जिसमें बहुत सारे गाड़ियों का कलेक्शन आज मैं दिखाऊंगा कि आप लोग को कैसा लग रहा है। वाह, ये कितने सारे खिलौने! वाह, हर तरह की गाड़ियाँ, एम्बुलेंस, क्रेन ट्रक, मिलिट्री ट्रक, ये देखो। हाँ, तो मैं आपको बारी बारी से सभी गाड़ियों को चलाकर दिखाने जा रहा हूँ। ये है रेसिंग कार। अब ये पिंक रेसिंग कार। अरे ये तो ठुक गया। अब आ रही है बड़ी गाड़ी। अब ये तो ठुकने वाली है। वाह, ये तो बहुत पावरफुल है और ये तो ले गया। अगली जेसीबी गाड़ी। वाह, अब ये ट्रक को भी लेके पीछे से चल रहा है। वाह, ये अब वेजिटेबल ट्रक। वेजिटेबल ये कितनी सुंदर है। ये ग्रीन, ये सुबह सुबह हम लोग को सब्जी ला कर देता है। वाह, सबको को नाम ले जाओ बेटा। रेसिंग कार। लीजिए। अब ये मिलिट्री ट्रक है। अरे तो कितनी शानदार मिलिट्री ट्रक। वाह, कितने जबरदस्त। अब ये लीजिए। ये देखो, फायर ब्रिगेड। जंपिंग कार। मॉन्स्टर ट्रक है ना। अब ये एम्बुलेंस, फायर ट्रक। ये देखो फायर ब्रिगेड की बारी। हैं? वाह, कितनी सुंदर। अब अगली बारी कंस्ट्रक्शन ट्रक। बचा के, उधर धक्का नहीं लगना चाहिए। वाह, ये तो धक्का नहीं लगा, निकल गया। वाह, और अब सबसे शानदार, सब्सक्राइब नहीं करिएगा। अब देखिए सबसे शानदार पुलिस ट्रक, कंटेनर पुलिस ट्रक। वाह, कितनी बड़ी है। अब शानदार रेसिंग का, फार्मूला 1 का। बच्चों, आप लोग को पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। ऐसे आप लोग को अच्छे वीडियो देखने के लिए हमेशा कमेंट भी करें। और ये बच्चों एम्बुलेंस। वाह, कितनी शानदार। तो बच्चों, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको कौन सी गाड़ी सबसे पसंद की गाड़ी है, कौन सी अच्छी। ये तो ठुक गई। अब शानदार ये मिक्सर ट्रक। वाह, अरे नहीं, वो तो धक्का मार रही। ये तो धक्का मार रही है। ये तो सबको धक्का मार रही है। अब सबसे पावरफुल ट्रक, जेसीबी। बिग जेसीबी। आपको कैसा लग रहा है जरूर। वाह, ये तो सबको धक्के मार रहे हैं, बहुत पावरफुल। हाय इसको। अब ये मिलिट्री ट्रक। वाह, ये पुलिस वाले के लिए है।
ये हम लोग को देश की रक्षा के लिए है, तो आप भारतीय सैनिकों के नाम पर एक सब्सक्राइब जरूर करें। वाह वाह, लाइक करें जी जी। भैया इसको उठा सबसे पावरफुल ट्रक, वाह उसको फर्स्ट वाह, ये शानदार ऑयल कंटेनर, ये सभी गाड़ियों को तेल देने जा रहे हैं। ये देखो, इसमें आप फ्यूल इसमें है, फ्यूल, वाह। अभी ये फ्यूल इसमें से लेकर सभी को भरेंगे। ऑयल कंटेनर, वाह। तो वहाँ देखो, वो क्या आ रहा है, ये तो बहुत बड़ी गाड़ी है, बोलिए पब्लिक टक्कर दे रहा है। इसमें तो सभी गाड़ियाँ आ जाएंगी, वाह। ये कितनी बड़ी गाड़ियाँ, ये तो छोटी गाड़ियाँ भी इसमें आ जाएगी। ये दूसरी गाड़ी भी इसमें आ जाएगी, वाह। ये भी, और ये लो, ये भी मॉन्स्टर ट्रक, जंपिंग, मम्मा देखो तेरे वाह। इसमें तो बड़का बड़का हाईवा लाइन। रोकी, मम्मा दूध दूध सब कुछ भर सकते हैं। नहीं पानी जैसा कुछ तो मजा आ रहा है ना पूरा। हाँ वाह। ये सब तो गाड़ियाँ कुछ बनाने जा रही है। हाँ ये सब गाड़ी तो बिल्डिंग बनाने जा ये रही है। गाड़ियाँ बिल्डिंग बनाने जा रही है। ये है जेसीबी, ये जमीन की खुदाई करने में, जमीन को खुदाई करेंगे हम। मिट्टी में पता नहीं। फिर उसके बाद ये जमीन को समतल करेंगे, जेसीबी, वाह। छोटी जेसीबी। छोटा जेसीबी, भैया तुमको वो हल्का जैसा लग रहा है ना। फिर और उसके इसको बाद लीजिए। मिट्टी, ये मिट्टी जा रही है इसमें। भैया ये मिट्टी उठा करके जा रही है। इसमें सीमेंट बोरी भर के आ रही है, सीमेंट इसमें ना भर के आ रहा है अब इसमें। ये देखो, मिलिट्री को ये कंस्ट्रक्शन ट्रक, वाह। अब ये कंक्रीट मिक्सचर मशीन, लास्ट में थैंक यू बोलेगा। थैंक यू। वाह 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 वाह, अच्छा जाना। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वाह। कितनी शानदार गाड़ियाँ हैं ये।